गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। मैं कहूंगा गुड मॉर्निंग ऑल दीवानास, दीवानास ऑफ देसी ग्रुप। आई डू नॉट नो हु कॉइंड दिस थीम, बट हूएवर डिड डिड अ वंडरफुल जॉब, बिकॉज एज आई वाज कंपाइलिंग द लिस्ट ऑफ सॉन्ग्स आई डिड नॉट सी एनी डुप्लीकेट व्हाटसोएवर। सो ओनली थिंग इट प्रूव्स दैट वी हैव सो मच हियर ऑन दीवाना और आशिकी, और क्यों ना हो, क्योंकि जितने देसी ग्रुप में लोग हैं हम सब दीवाने हैं, है कि नहीं? बिल्कुल दीवाने हैं, बिल्कुल। Yes. तो मेरे दीवानेपन की भी सजा नहीं, और या ये मेरा दीवानापन है, या बोलो दीवाना हूं मैं, परवाना मैं हूं, मतलब क्या क्या, मतलब किसी तरह पत्थर फेंको दीवाने पर जाके पड़ता है। सो जोक्स अपार्ट, आई थिंक बिफोर वी किक ऑफ टुडेज मीटिंग आई वुड जस्ट लाइक टू टेक दिस अपॉर्चुनिटी टू विश one of our esteemed divanas in today's group, none other than hamare guru or hamare mentor ya hamare teacher, we want to all of you to join me in wishing him a belated happy birthday, is no other than Mr. Mehboob Tejani. Oh, thank you so much. Thank you, appreciate it so much. You know, typically I get surprised, and I am surprised of course, but I have been surprised twice in my life, that especially last time Eddie G did it to me last year, and the other one was probably years ago in London, when we used to do a music do every Saturday night at a friend's home, and that night at 12 o'clock the lights went out and the cake came in, and I never expected they would be celebrating my birthday. And thank you so much, appreciate it. Thank you on a whole. आप हैं ही इतने प्यारे, आप हैं ही इतने दिलेर या बड़े दिल वाले, क्योंकि आपको लोग बहुत चाहते हैं और आपने कई लोगों को दीवाना आई एम श्योर बना रखा है। लेकिन मुझे भी लोग दीवाना भी कहते हैं। महबूब जी, द कॉज व्हाई यू आर कॉल्ड दीवाना, आपकी जो बेगम है उनको जब मौका मिलेगा प्लीज उनको भी लाके इंट्रोड्यूस करिए। जी इंशाल्लाह। ओके, आई डोंट थिंक वी हैव अनाउंस्ड येट टू द ग्रुप हियर, इट मे स्टिल बी अ सरप्राइज टू एवरीबॉडी, समबडी और द अदर, दैट सुबोध जी इज टुडेज आइडल। सर यू आर स्टीलिंग माय थंडर नाउ। ओह आई एम सॉरी। दैट्स फाइन। सो मुझे क्या कहते हैं एडी जी की याद आती है, एक स्टेटमेंट कहते हैं एडी जी की, आई एम नॉट अ किंग, आई एम अ किंग मेकर। So on the same note, he's not an anchor, he's an anchor maker. But वो कहते हैं ना जाति नहीं, आदत जाति नहीं। And that is so true. That is so true. Only yesterday I was talking about the fact that, you know, मैं खुद रियाज करता हूँ हमेशा, जो मैंने सीखा है, पढ़ा है, सुना है, समझा है, तो मैं मेरी बीवी को कह रहा था, यू नो इफ इट वाजंट फॉर आवर एडी जी आई वुडन्ट हैव स्टार्टेड रियाज़े महबूब, एंड नाउ आई वुडन्ट बी डूइंग ए 45 पीपल रियाज़ थिंग ऑनलाइन एवरी टू वीक्स। सो थैंक यू एडी जी। यस थैंक यू एडी जी, यू हैव अ ग्रेट कंट्रीब्यूशन टू दिस ग्रुप, एंड आई हैड अ प्रिविलेज ऑफ मीटिंग एडी जी रिसेंटली, आई वुड से आफ्टर 16 17 इयर्स पर्सनली। So I had met him about 17 years back in Kincardine, and just he was kind enough to grace us by his visit when he was visiting GTA recently. We had some good time together and trying to reminisce. So keep up the good work, Eddie Bhai. So without going into much of personal detail, let's focus on our Diwanapan today. We have lots of Diwanes here and people are still joining in. I have lots of entries. Not everyone has showed up, but we will have them in a sequence. But before we introduce today's, before we ask today's Desi Idol Subodh Ji, now since the cat is out of the bag, I have four people lined up beforehand, those who are going to present in the sequence. First will be Asha Ji, then Chanda Ji, Kamla Ji, followed by fourth place Mehboob Ji. Then we will have Subodh Ji come and give his four songs, which are already selected, reserved songs. And then we will have the remaining people, those who have signed up, perform. And after that, we will have our next round that is called the Farmaish,
There are four songs which Subodh ji has also enlisted, which anyone can ask him to perform. And if we have enough time after that, we will have a second round. And after second round, if you still have enough time, we are going to have what's called the open mic. Jo bhi mic pehle pakad ke gayega, and he doesn't have to be Diwana. He could be Sharabi, he could be Ashik, or he could be anybody. It doesn't have to be Diwana. So let's get started. So I'm going to be inviting our first performer today. And that is A for Asha ji, because English alphabet starts with A. So we're going to have Asha ji come here and sing a song. Wo kehti hai ki aadmi aurat to hote hi hain diwane, lekin kabhi kabhi kya hota hai ki objects bhi diwane ho jate hain. Aur wo bolti hai ki badal, clouds. Can you imagine? Clouds are becoming diwana here, like it's height of diwana. So let's welcome Asha ji with her song Diwana Hua Badal. Ye film Kashmir ki kali se hai. Asha Bhonsle aur Mohammad Rafi ji ne gaya hai. So baki gaane ke baare mein Asha ji aap kuch kehna chahein, or you can introduce yourself with one liner and then perform the song, please. Over to you. धन्यवाद रमेश जी, बहुत बहुत धन्यवाद. सो आज मुझे पहला नंबर मिला है और ए फॉर एप्पल के वजह से, तो उसके लिए भी बहुत खुशी हो रही है. नहीं, सॉन्ग के बारे में आपने बता ही दिया, बहुत अच्छा गाना है, तो मैं कोशिश करती हूँ. आज मेरा सिस्टम भी थोड़ा चेंज हो गया है, सो होपफुली इट विल कम आउट ऑल राइट. आई लिव इन टोरंटो और म्यूज़िक का बहुत शौक रहा है. मेरे दो बच्चे हैं, मैं बचपन से म्यूज़िक सुनती आई हूँ, पर पिक्चर्स मैंने बहुत ही कम देखी है. तो मैं शुरू करती हूँ. ये देख के दिल जुमा ली प्यार ने अंगड़ाई, दीवाना हुआ बादल सावन की घटा छाई. ये देख के दिल झुमा ली प्यार ने अंगड़ाई, दीवाना हुआ बादल. ऐसी तो मेरी तकदीर न थी, तुम सा जो कोई महबूब मिले. दिल आज खुशी से पागल है, दिल आज खुशी से पागल है. ए जानी बापा तुम खूब मिले, ए जानी बापा तुम खूब मिले. दिल क्यों न बने पागल, क्या तुमने अदा पाई. ये देख के दिल झुमा ली प्यार ने अंगड़ाई, दीवाना हुआ बादल. जब तुमसे नजर टकराए सनम, जज्बात का एक तूफान उठा. तिनके की तरह मैं बह निकली,
की तरह मैं बह निकली, सैलाब मेरे रोके न रुका, सैलाब मेरे रोके न रुका, जीवन में मची हलचल और बजने लगी शहनाई, ये देख के दिल झूमा ली प्यार ने अंगड़ाई, दीवाना हुआ बादल नए अरमानों से आबाद मेरे दिल की नगरी, बरसों से खिजा का मौसम था, बरसों से खिजा का मौसम था, वीरान बड़ी दुनिया थी मेरी, वीरान बड़ी दुनिया थी मेरी, हाथों में तेरा आया कि बाहर आई, ये देख के झूमा ली प्यार ने अंगड़ाई, दीवाना हुआ बादल सावन की घटा छाई, ये देख के दिल झूमा ली प्यार ने अंगड़ाई, दीवाना हुआ बादल सावन की घटा छाई, ये देख के दिल झूमा ली प्यार ने अंगड़ाई, दीवाना बादल। Thank you very much. Very nice, Asha. Beautiful. Thanks. बहुत अच्छे, बहुत सुंदर आशा, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा आशा जी, बहुत ही अच्छा आशा जी। सुकून से आ रही थी आप, हाँ, और बादल को तो बिल्कुल दीवाना बना दिया। बिल्कुल सही कहा आप, ये देखें कि अगर प्रोग्राम का आगाज ऐसा है तो अंजाम कैसा होगा, देखे जाएं, चलते जाएं, देखे जाएं। तो भाइयों बहनों आप तैयार हैं डिस्को के लिए? कभी कभी ना दीवाने लोग डिस्को भी जाते हैं, और हमारी अगली परफॉर्मर है चंदा जी, वो बताती हैं कैसे जाते हैं। आप तैयार रहे थिरकने के लिए? तो चंदा जी लेके आई हैं डिस्को दीवाने, आहा आहा बाय नाजिया हसन, ये अर्ली 80s का सॉन्ग है। सो ओवर टू यू चंदा जी, एक वन लाइनर अपने आप को इंट्रोड्यूस करें और उसके बाद जय माता दी शुरू हो जाए। थैंक यू जी। My name is Chanda Stanakia, live in Toronto. Music is my love and passion, and I'm enjoying this group. Thank you, ADG, for he's the leader of the group. And we have Mehboob Ji, who is a so learned person. So we get tips from him. And so thank you, Mehboob Ji. And thank you to my husband, who helps me a lot to set up the sound. And thank you, Pankaj Ji. So, अब हम डिस्को पे जा रहे हैं। I know it's early morning for disco, but here we go. दीवाने मेरे यही गाना पहले माइंड में आ गया, तो मैंने कहा यही गाते हैं। So, let's ready. Disco, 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 disco
चंचल दहल नाचे गाए सा दीवाने चंदा जी मजा आ गया आपने सबको नचा दिया यहाँ सुबह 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 एक्सरसाइज हो गई आप सबकी आपके लिए चंदा जी आपके लिए सुबह है लेकिन मेरे लिए तो यार रात है अच्छा तो सॉरी Yeah, look at you. And Subodh ji ne to itna heavy dinner kiya tha, uske baawajood bhi kaise dance kar rahe the. Dekho. Haan, bahut. Aur aapne notice nahi kiya, main apne sare baal hila raha tha. Yes, yes. Very good, Chanda ji. Bahut achhe. Baba maan diya, Chanda ji. Bahut badi. Bahut badi. Thank you, Mehboob ji. Thank you, Kamla ji. Thank you, Ramesh ji. Sabko. Thank you. थैंक यू वेरी मच आई थिंक बहुत आशा जी और चंदा जी आपने स्टैंडर्ड बिल्कुल ऐसा बढ़ा दिया इस प्रोग्राम का अभी देखते हैं आगे आगे कौन आपको बीट करता है या नया स्टैंडर्ड सेट करता है तो आगे मैं बुलाना चाहूंगा हमारी थर्ड परफॉर्मर है आज की वो है कमला जी आपको बताएंगी कि वो भी पीछे नहीं है वो भी दीवानी है लेकिन वो एज ए मेल करके गाएंगी कि मैं आज दीवाना हूँ बोलती है वो तो इस सारंगा मूवी का गाना है कमला जी आप भी एक वन लाइनर से आपको इंट्रोड्यूस करें और फिर शुरू हो जाए थैंक यू सो यू कैन हियर मी ओके ऑल राइट आई एम अ रिटायर्ड मॉन्टेसरी टीचर लिविंग इन मिसिसागा ओंटारियो कनाडा लाइक सिंगिंग एंड दैट्स व्हाई आई एम हियर तो मैं गा रही हूँ सारंगा फिल्म का गाना जो कि सरदार मलिक ने संगीतबद्ध किया है और मुकेश जी ने गाया है लेट्स सी हाउ इट वर्क्स टुडे आंधी बाना हूँ मैं बम का मारा हूँ मैं आंधी बाना हूँ मैं
हाँ दीवाना है, हाँ दीवाना है, बंका मारा हुआ दे गाना है, हाँ दीवाना है। मांगी खुशियाँ मगर गम मिला प्यार में, मांगी खुशियाँ मगर गम मिला प्यार में, दर्दी थी भर दिया दिल के हर तार में, आज कोई नहीं मेरा संसार में, छोड़ कर चल दिए मुझको मझधार में, हाय तेरे नजर का निशाना हूँ मैं, हाँ दीवाना हूँ मैं, हाँ दीवाना हूँ मैं, गम का मारा हुआ एक बेगाना हूँ मैं, हाँ दीवाना हूँ मैं। मैं किसी का नहीं कोई मेरा नहीं, मैं किसी का नहीं कोई मेरा नहीं, इस जहाँ में कहीं भी बसेरा नहीं, मेरे दिल सा कहीं भी अंधेरा नहीं, मेरी इस शाम का है सवेरा नहीं, हाय भूला हुआ एक फसाना है, हाँ दीवाना है, हाँ दीवाना है, गम का मारा हुआ एक बेगाना है, हाँ दीवाना मैं, हाँ दीवाना है, हाँ दीवाना है, हम का मारा हुआ एक बेगाना है, हाँ दीवाना मैं। बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया। म्यूजिक जरा कम सुनाई दे रहा था, बट आई नो समथिंग इज रॉन्ग टुडे, इट्स ओके। या आई नो यू सैंग वेरी वेल एज यूजुअल। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। प्रभु जी क्या कहना चाहेंगे? जी आदाब। मैं, मेरा नाम महबूब तिजानी है, मैं टोरंटो में रहता हूँ और गज़लों और गीतों से लगाव है मेरा। तो ये गज़ल भी मैं सुना रहा हूँ जिसे सुदर्शन फाखिर साहब ने लिखी, मैंने रिकॉर्ड भी की थी और कोशिश कर रहा हूँ मैं लाइव बजाकर आपको सुनाऊँ। रादर देन यूज माई ट्रैक, जस्ट टू शेयर समथिंग दैट एडी जी ने फरमाया था। दिस इज ऑन द 11th, दिस इज अ रीसेंट वन। माय ग्रैंडडॉटर्स एंड माय डियर वाइफ, शी इज नॉट रेडी टू कम इन लाइव, बट आई थॉट आई पुट अ पिक्चर अप। सो ये गजल पेशे खदमत है। Mm-hmm.
इस कदर गए के मोहब्बत मेरा अफसाना है, किस कदर गए के मोहब्बत मेरा अफसाना है, सुन के दीवाने भी कहते हैं ये दीवाना है, किस कदर गए के वो भी कहते हैं फकीरों से ताल्लुक कैसा, वो भी कहते हैं फकीरों से ताल्लुक कैसा, जिनके सदके में मेरा हाल फकीराना है, जिनके सदके में मेरा हाल फकीराना है, किस कदर गए के कौन जाने कौन जाने कौन जाने कौन जाने, कौन जाने मेरे सजदे मुझे ले जाए किधर, कौन जाने मेरे सजदे मुझे ले जाए किधर, ये दरे काबा है वो राह है सनम खाना है, ये दरे काबा है सनम खाना है, किस कदर गए के अब मुझे कौन उठाएगा यहाँ से फाते, अब मुझे कौन उठाएगा यहाँ से फाते, उनकी महफिल नहीं
ये तो मेरा वीराना है, उनकी महफिल नहीं, ये तो मेरा वीराना है। किस कदर गए के मोहब्बत मेरा अफसाना है, सुन के दीवाने भी कहते हैं ये दीवाना है, किस कदर गए। सुपर महबूब, बहुत अच्छी गजल है, रियली नाइस, बहुत प्यारी गजल है। मैंने कोशिश इतनी की थी कि सुदर्शन साहब से मैं इजाजत भी लूं, लेकिन वो आई लॉस्ट दिस टाइम बिकॉज़ ही हैड ऑलरेडी पास्ड अवे, स्पोक विद राइट राइट। ब्यूटीफुली सॉन्ग, ब्यूटीफुली सॉन्ग, वेरी नाइस। धुन ऐसे ही मैंने बना ली थी, लेकिन रिकॉर्ड भी की थी, मेरी सीडी में है। दैट्स गुड, बहुत अच्छे सर, मजा आया। महबूब साहब की गजल तो मैं दो तीन और सुन चुका हूं आपके YouTube पर, लेकिन मजा आ जाता है आपकी गजल सुनकर। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, गजल तो गजल ही है। जी जी, बहुत अच्छे महबूब जी, बहुत मजा आ गया, सूथनिंग, योर वॉइस इज ऑलवेज वेरी प्यार से गाते हैं, बहुत अच्छा लगता है। में भी प्यार होता है दीवानों में ही प्यार होता है महबूब साहब, बिल्कुल फरमाया, बहुत सही फरमाया सर, बहुत मजा आ गया। तो पिछले दो गाने बिल्कुल ठहराव के साथ जिस तरह से गाए थे कमला जी ने और उसके बाद महबूब साहब ने, तो शमा जो है बिल्कुल थोड़ा सा मायूसी या उदासी की तरफ जा रहा था, तो भाइयों बहनों इसको थोड़ा सा ट्रेंड को काटें, अब थोड़ा मस्ती वाला करें, बिकॉज दीवाने हर तरह के होते हैं, लेकिन जो हम आज के जो दीवाने आ रहे हैं वो हमारे आइडल हैं, देसी आइडल आ रहे हैं। सो आई एम सो हैप्पी टू इंट्रोड्यूस आवर देसी आइडल टुडे सुबोध जी। He has lined up four songs, which are already pre-selected, proposed songs. So, without taking much time, I will ask Subodh ji apne aap ko introduce kare. Aur aap chahenge ki main har baar gana introduce karu, ya you can go at a stretch. No, for every song, I will just give you a small introduction about the song, who is the singer, what is the movie, that song. ठीक है, आप अब ये समझिए स्टेज आपका है, मैं जा करके थोड़ा सा वॉशरूम ब्रेक लेके आता हूँ। ओके, आप जो मर्जी कहें, इंट्रोड्यूस करें अपने आप को, गाने को इंट्रोड्यूस करें, गाना परफॉर्म करें, मैं हेडसेट लगा के जाऊंगा उधर जाके सुनूंगा। रमेश जी एक मिनट और रोक सकेंगे आप? मजाक कर रहा हूँ सर। रमेश जी आप जितना मर्जी बोले मैं रुक जाता हूँ। रमेश जी सिट टाइट फॉर अ मिनट। ओके, मैं ये देख रहा हूँ कि आज का जो प्रोग्राम बना है ये अल्फाबेटिकल सीक्वेंस में चला है, ए बी सी, कमला जी, फिर महबूब जी, फिर सुबोध जी। तो मुझे एक बात याद आई है, मैं जब इंडिया था तो मैं प्रिंटिंग कर रहा था कुछ, तो पेपर खत्म हो गया, तो हमारे यहाँ पेपर मिलता है लीगल साइज या लेटर साइज, और कोई चॉइस नहीं है। मैं वहाँ स्टोर में गया, मैंने उसको कहा भैया पेपर दे दो जरा, तो कहता है ए फोर, मैंने कहा ए फोर एप्पल, फिर मैंने कहा यार दे पेपर, वो कहते हैं ए फोर, मैंने कहा ए फोर एप्पल, बी फोर बाप, सी तेरा बाप, जल्दी दे पेपर। Anyway, Subodh ji, you are next alphabetically. सही सही observation है एडी साहब आपका। Very good observation. Shall I start? Yes sir, stage is yours. तो फड़ दे, चक्के फड़ दे सर। तो ये पहला गाना मैं जो गा रहा हूँ ये फिल्म उपकार से है, मुकेश साहब का गाया हुआ है, दीवानों से ये मत पूछो। दीवानों से मत पूछो
पूछो अनम्यूट करें आपको सुबोध जी. थैंक यू वेरी मच. सुबोध जी ने रिक्वेस्ट किया था कि रमेश भाई हर गाने को इंट्रोड्यूस करें. आई थिंक am I right? No. I thought मैंने ये कहा था कि I will introduce myself for every song. Okay, तो फिर जारी रहे. Okay, thank you. Okay. My sound is okay ना? Sound बराबर है सर. बिल्कुल. आवाज बराबर है. Okay, thank you. Subhoji, it's beautiful, perfect setup. Don't touch that. And okay. After the second show, we'll do a short introduction for you. Okay, thank you. Thank you so much. Thank you. So, मेरा next song है ये. फिल्म मेरे जीवन साथी का सॉन्ग है ये. दीवाना लेकर आया है संग बाई किशोर कुमार एंड इन द फिल्म द सॉन्ग वाज संग बाई राजेश खन्ना जी. तो जस्ट गिव मी फ्यू मिनट्स.
जब तक आप सेटिंग कर रहे हैं, मैं एक बात बताना चाहूंगा ग्रुप को, आपके फेस पे जो लाइट पड़ रही है वो शाइन मार रही है बहुत तगड़ी। तो जो शुरू में फेस आपका दिख नहीं रहा था एडी जी के हिसाब से, अभी तो पता नहीं क्या हो रहा है, गाना गा के आपके अंदर ये ब्राइटनेस आई है या कुछ नेचुरल है? कीप इट अप सर। रमेश जी भी टांग खींचने में एक्सपर्ट हो गया। हाँ बिल्कुल, सीख रहा हूँ सर, सीख रहा हूँ बड़े बड़े लोग। पहले थे, आपने पहचाना नहीं है उनको। Yes, Voji, whenever you're ready. Thank you.
Very good, Subodhji. Very nice, Subodhji. Very nice. Thank you, sir. Thank you. Thank you all. Very nice, Subodhji. Very nice. Subodhji, a little introduction. Aapka apne civil engineering ki retire ho gaye. Ab apne Ghaziabad mein rehte hain aap? Ji, main Ghaziabad mein rehta hoon. Ji, to professional life aapne kahan guzari? प्रोफेशनल लाइफ एक्चुअली मैंने इंजीनियरिंग किया था 1978 में. उसके बाद मैं करीब 6-7 साल मैं दिल्ली में रहा. आई वर्क इन वेरियस ऑर्गेनाइजेशंस. आई वर्क इन दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी आल्सो फॉर 2 ईयर्स. देन आई जॉइंट सम अदर पब्लिक सेक्टर. उसके बाद में फिर मैं बिकॉज इट्स माय प्रोफेशन वाज सिविल इंजीनियरिंग so I thought it is better to go to some construction sites. So मैं फिर छत्तीसगढ़, जो अभी छत्तीसगढ़ है, पहले MP हुआ करता था, वहाँ पे NTPC का प्लांट है, कोरबा सुपर थर्मल पावर प्रोजेक्ट. मैं उसमें चला गया था. वहाँ पे मैं एक्चुअली आई रिमेन्ड देयर फॉर अबाउट 7 ईयर्स. उसके बाद मैं फिर देन आई स्पेंड अबाउट 3-4 ईयर्स इन गुजरात इन सम सरदार सरोवर का प्रोजेक्ट था वो. उसके बाद में देन आई अगेन आई वॉज बैक टू Delhi, because at that time my children were grown up, so they want they need some good education, higher education. So I was back to Delhi. Then from 2002 to 2017, I worked in Tehri Hydro Development Corporation. जी जी. You must have heard the name of Tehri Dam. बिल्कुल बिल्कुल. So I was in Rishikesh. I was in the contracts department. So in 2017 I got retired from this organization. जी जी. Excellent. तो आपका यहाँ पर आपके गाजियाबाद में संगीत का माहौल कैसा है? संगीत का माहौल तो ऐसा कोई खास नहीं है. ये तो बस एक शौक है तो जी, मैं और बड़ा अच्छा लोगों का साथ, आप लोगों का साथ मिल गया जी, तो जी, बड़ा जी. अच्छा सुनना में मजा आता है और एक मोटिवेशन होता है. एंड एक्चुअली आपका वैसे भी मोटो मैंने देखा करके कीप एंगेज्ड and lead an active and enjoyable life. Bilkul theek hai. You know, it is my belief too ke you need to have interests, you have to have hobbies in during retirement. Agar jo nahi hota hai na to badi mushkil ho jati hai. Metaphorically main kehta hu, if you don't have interests you die, not correct. Zindagi mein hobbies hona, koi na koi passion hona bahut zaruri hai. तो आपका संगीत का ये आई नो पहले से शौक होगा लेकिन ये गाना बजाना ऑनलाइन हाउ डिड दैट स्पार्कल कैसे व्हाट वाज योर इन्फ्लुएंस देयर? नहीं एक्चुअली मुझे ऐसा कोई बहुत ज्यादा शौक नहीं था. पहले कभी कभी गालियां करता था बट ये जो सबसे ज्यादा मुझे हुआ ये कोविड के टाइम पर. बिल्कुल. बिकॉज दैट टाइम वी ऑल वर्क एट होम सो I got this heavy hobby developed and kuch log the jinse mere ko inspiration mili and one of them was Bhavesh bhai. He is not here today. I call him my guru, so he motivated me. Then I got started and after that just it became my passion. After that started with a hobby and after that it became my passion, so I started regularly singing. Ji Eddie ji aapke यूनिवर्सिटी से है तो ऐसे कुछ कहना चाहते हैं? मैं ये कहना चाहता हूँ कि भवेश जी का अपॉलॉजी आया मेरे पास जी. उनको उनके शहर में लखनऊ में आज काफी सारे 1972 बैच MACT के मिले हुए हैं तो उन्होंने माफी मांगी है. अच्छा. वाह. और बहुत मजा आ रहा है. या जस्ट टू ऐड टू व्हाट एडी जी सेड, वो बैच वाले केवल मिल नहीं रहे हैं, एक्चुअली दे आर आल्सो हैविंग अ म्यूजिक नाइट.
So yes. Just imagine, like, the passion travels no matter where it is. So I think while we are doing this, probably they're also doing music club there. Sangeet ka asar hi kuch aisa hai. Exactly, exactly. और सुबोध जी आपके लिए तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप मेरे जैसे लोगों को और कई लोगों को प्रॉब्ली इंस्पायर कर रहे हैं बाय योर डेली पार्टिसिपेशन बाय योर पैशन बाय योर अटेंडेंस बाय योर फ्लरी ऑफ सॉन्ग्स दैट यू पोस्ट एवरी डे आई रियली एनवी यू आई एम वेटिंग फॉर द डे व्हेन आई रिटायर एंड आई बी व्हाट यू आर डूइंग नो नो आई विल ओनली से दैट देयर आर सो मेनी सिंगर्स इन दिस ग्रुप एंड ऑल आई गेट इंस्पिरेशन फ्रॉम ऑल ऑफ देम यस and they are so beautifully they are singing so it isse kya hota hai ki aapko na ek jazba aata hai ki nahi aapko bhi gana hai yes bilkul hindi mein kehte hain uttejan milta hai yes yes bilkul yeah. encouragement zaruri hai hum jab mehfil mein baithte hain to wah wah brings me the yes. singer up several levels right yeah bilkul रमेश जी अच्छा तो बाकी फिर अभी तो आपके दो बाकी हैं तो शुरू हो जाए जी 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 माता दी हाँ जी नाम लिखिए ऊपर वाले का तो नेक्स्ट सॉन्ग है ये तीसरी मंजिल का है दीवाना मुझसे नहीं दिसंबर के नीचे तो जस्ट फ्यू सेकंड्स मुझे आई हैड टू डू अ लिटिल बिट ऑफ रिसर्च ऑन एनसीआर बोले नेशनल कैपिटल रीजन आप सेटिंग करें हम शुरू तो ये काफी इंटरेस्टिंग है क्योंकि मैं नॉर्थ इंडिया से घूम के आए हम बम्बई में रहना था लेकिन बहुत आई वॉजंट वेरी फेमिलियर विद the area of Haryana, Uttar Pradesh, Rajasthan, sub, you know, like, or Delhi is it's part and Faridabad or Ghaziabad are part of NCR. Yes. Interesting. That's correct. Subodh ji to Rishikesh mein kaam kiya hai, wo to meri matlab matrubhumi nahi karna chahiye. Beautiful. Yeah. I'm from Dehradun, so they're very close to Rishikesh. Yeah. Phir waise bhi unki population kafi 1.7, 1.8 million probably gone with them higher than now. Aiye sahab. So shall we start? Okay. Okay. दीवाना मुझसा नहीं इस अंबर के नीचे दीवाना मुझसा नहीं इस अंबर के नीचे आगे है कातिल मेरा और पीछे पीछे दीवाना अंदर के नीचे आगे है कातिल मेरा और पीछे पीछे तब से ये आलम है रास्ता याद न मंदिर में जैसे चलता है कोई चलना ही आंखें नीचे दीवाना मुझसा नहीं इस अंबर के नीचे आगे है कातिल मेरा और मैं पीछे पीछे
हमने ही रख दी है कल के कल की बातें जीवन का हासिल है पल दो पल की बातें थोड़ी घड़ी को साथ रहेगा करना क्या है तन्हा जी के दीवाना मुझ सही इस अंदर के नीचे आगे है कातिल मेरा और मैं पीछे पीछे दीवाना मुझ सही इस अंबर के नीचे तुम सा नहीं इस व्हाट्सएप के पीछे गाते रहो यूं ही तुम और हम आएंगे पीछे सर वेरी गुड थैंक यू बहुत बढ़िया सुबोध जी अच्छे अच्छे गाने चुने हैं आपने बहुत अच्छा सुबोध जी बहुत बढ़िया गाना सुबोध जी ने जो भी गाने गाए हैं चुने हैं ये सब काफी मुश्किल गाने हैं अब ठीक है थोड़ा प्रैक्टिस करना पड़ता है थोड़ा ज्यादा थैंक यू वेरी गुड चलिए थैंक यू सो मच तो मैं अपना नेक्स्ट गाना स्टार्ट करता हूँ ये है फिल्म कटी पतंग प्यार दीवाना होता है I like this format of Desi Dal, sir. What say format? Yes, no doubt. Yes. So I am starting the session. प्यार दीवाना होता है दीवाना होता है हर खुशी से हर गम से दीवाना होता है प्यार दीवाना होता है दीवाना होता है हर खुशी से हर क्षमा कहे परवाने से परे चला जा मेरी तरह जल जाएगा यहाँ नहीं आ क्षमा कहे परवाने से परे चला जा मेरी तरह जल जाएगा यहाँ
बहुत अच्छे सुबोध जी, वाह बहुत अच्छे, थैंक यू सो मच, थैंक यू, माशाल्लाह बहुत बढ़िया सुबोध, बहुत अच्छा, धन्यवाद, बहुत बढ़िया, शुक्रिया, बहुत मजा आ रहा है बहुत अच्छा रियाज आपका, बहुत अच्छी आपकी प्रैक्टिस, जैसे एडी जी ने कहा गाने बहुत टफ है लेकिन द वे यू परफॉर्म देम ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल मक्खन मलाई की जैसे आ रहा था नहीं नहीं ऐसा नहीं है, थैंक यू सो मच सर, कीप इट सर। तो ऐसे भी होता है कि जैसे कहते हैं कि अरे ये आर्टिस्ट उसको तो देन है, अच्छा उसमें कुछ सच्चाई तो है लेकिन असल बात क्या है, he painted a lot, there is 10,000 hours of riyaz practice of painting in a good artist, as same goes with music. Yeah, sure. बहुत सही सही कहा आपने, बिल्कुल बिल्कुल। तो भाइयों बहनों हमने चार गाने सुने शुरू के जो रिजर्व गाने थे, दीवानों से ये मत पूछो, दीवाना लेके आया है दिल, दीवाना मुझसा नहीं कोई अंबर के नीचे, और प्यार दीवाना होता है मस्ताना होता है। आपने सारे गाने सुने, सारे बहुत अच्छे थे। अगर मैं कहूं आपको एक गाना कोई आपके दिल में बैठा है तो कौन सा है, जस्ट लेट्स टेक अ फ्यू सेकंड्स, जॉट इट आउट, जो आपको लगा बेस्ट परफॉर्म था, फील फ्री टू स्पीक। सारे गाने अच्छे थे बट जो आपका मोस्ट फेवरेट था, मुझे तो वो लगा दीवाना मुझसा नहीं इस अंबर के नीचे, वो मेरा मेरी चॉइस थी। आप बोले एडी साहब। मुझे तो इन्होंने जो गाने गाए उसके बाद एक रमेश पांडे जी हैंगे जिन्होंने गाया था, वो बहुत बढ़िया लगा। मैंने कौन सा गाया था, ये खूबी आपकी भूल गए इतने जल्दी, वो वाला, अच्छा इसी में ही दीवाना जो आप आपका जो आपका नहीं, यस दैट्स द रीजन आई लाइक द सॉन्ग, ओके। और कोई एनीबॉडी वुड लाइक टू कमेंट बिफोर वी मूव ऑन, यस नीना जी। माय फेवरेट इज द वन फ्रॉम कटी पतंग, प्यार दीवाना होता है जी। सेम हियर, प्यार दीवाना होता है मस्ताना होता है। मुझे वो गाना भी इसलिए अच्छा लगता है, उसमें पैमाना है जो छलक जाता है, वो बड़ी अच्छी लगती है। और सुबोध जी ने ओपनिंग गाना भी बहुत प्यारा गाया दीवानों से मत पूछो। वही रही प्यार दीवाना होता लास्ट, वेरी नाइस, कटी पतंग का बहुत अच्छा गाना। चलो चारों चार गाने पसंद है, सभी इक्वल हैं, वेरी गुड सर, बहुत मुश्किल है जज कर पाना, यस दे आर ऑल सो सो नाइस। चलिए तो भाइयों बहनों, तो पहले एपिसोड के बाद अभी हम लोग फरमाइशी लेके आएंगे बिफोर आफ्टर वी फिनिश द रिमेनिंग सिंगर्स टुडे। सो नेक्स्ट वी हैव इन लाइन इज डॉक्टर रमेश। डॉक्टर रमेश एक गिरिजा देवी का एक दादरा प्रस्तुत करने वाले हैं, दीवाना की ओ शाम क्या जादू डाला। तो डॉक्टर रमेश अपने आप को थोड़ा इंट्रोड्यूस करें वन लाइनर में और थैंक यू परफॉर्म करें। थैंक यू फर्स्ट लेवल
thank Ramesh ji for fitting me in at the last minute. When I sent in my song, I apparently it was full, but then somebody dropped out last minute and he was kind enough to put me in. So thank you for that. Okay, song I'm going to sing is in Rag Bhairav, Diwana Ki Ye Shaam. दीवाना किए श्याम क्या जादू डाला, दीवाना किए ए श्याम क्या जादू डाला, दीवाना किए श्याम, दीवाना किए श्याम, दीवाना किए श्याम, दीवाना किए श्याम क्या जादू डाला, दीवाना किए श्याम क्या जादू डाला, उस गलियन में, उस गलियन में आना रे जाना, उस गलियन में उस गलियन में आना रे जाना, उस गलियन में सानिध प ग म द द प म ग म प म ग म रे रे सानिध नि सा रे सा नि सा ग म प प म ग म प द नि द प ग म द द नि सा नि द नि सा रे सा नि द प प द नि सा नि द प ग म द प ग म रे सा, उस गलियन में आना रे जाना, उस गलियन में उस गलियन में, उस गलियन में, उस गलियन में उस गलियन में आना रे जाना, हमसे करना बहाना, बहाना हमसे करना बहाना, बहाना हमसे करना बहाना, बहाना दीवाना किए श्याम, दीवाना किए श्याम, दीवाना किए श्याम, दीवाना किए
श्याम दीवाना किए श्याम, क्या जादू डाला दीवाना किए श्याम, दीवाना किए श्याम, दीवाना किए श्याम, क्या जादू डाला। थैंक यू, बहुत अच्छे, वेरी नाइस क्लासिकल, वेरी नाइस रमेश जी, बहुत अच्छे, थैंक यू थैंक यू, नाइस। हर क्लासिकल का भी एक अपना अलग ही मजा है, बिल्कुल। बाकी सब तो गाने सुनते रहते, लेकिन क्लासिकल बहुत कम सुनने में आता है, और आपका जो क्लासिकल गायन होता है वो अलग ही होता है। क्लासिकल बहुत लोग का आते नहीं है, बहुत कम लोगों को आता है ना क्लासिकल, बहुत सुंदर सर, मजा आ गया, थैंक यू सो मच, थैंक यू। यस, दादरे के बाद कौन सा राग बोला था आपने? ये था भैरव राग बोला था डॉक्टर साहब, भैरव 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 राग। सो इस भैरव राग के बाद नेक्स्ट हमारे लाइन में है हरीश जी, हरीश ददलानी जी। सर आर यू रेडी? तो हरीश जी अपने आप को अनम्यूट करें। तो हरीश जी हमारे लेके आ रहे गाना कि मुबारक हो सबको समा ये सुहाना, मेरी बहुत फेवरेट मूवी है ये। आई रिमेम्बर व्हेन आई वाज इन हाई स्कूल आई वेंट टू वॉच दिस मूवी। ये मिलन मूवी का गाना है, 1967 की बनी है, मुकेश जी ने गाया है, म्यूजिक दिया है लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने, और लिरिक्स आनंद बख्शी साहब के हैं। आई एम श्योर हरीश जी इस गाने के साथ बहुत अच्छा जस्टिस करने वाले हैं। हरीश जी अपने आप को एक लाइन में इंट्रोड्यूस करें और उसके बाद ऊपर वाले का नाम लेके शुरू हो जाएं। मेरे ऊपर तो कोई रहता नहीं है क्योंकि मैं टॉप फ्लोर पे रहता हूं, तो ऊपर वाले का नाम मैंने नहीं पाऊंगा। मेरा नाम हरीश दादलानी है, मैं सेंट मार्टिन में रहता हूं, और मुझे तो आप सब लोग ज्यादातर पहचानते ही हो, मेरा कोई ज्यादा कोई बड़ा इंट्रोडक्शन नहीं है। तो जैसे कि आपको रमेश जी ने सब बता दिया कि ये मिलन मूवी का गाना है, तो मैं ज्यादा कुछ बोलने से बगैर मैं गाना चालू करता हूँ। हजारों तरह के ये होते हैं आंसू, अगर दिल में गम हो तो रोते हैं आंसू, खुशी में भी आंखें, खुशी में भी आंखें भिगो दे ये आंसू, इन्हें जान सकता नहीं ये जमाना, मैं खुश हूं मेरे आंसुओं पे न जाना। मुबारक हो सबको समाये सुहाना, मैं खुश हूँ मेरे आंसुओं पे न जाना, मैं तो दीवाना दीवाना दीवाना, मैं तो दीवाना दीवाना दीवाना। मुबारक हो सबको समाये सुहाना, मैं खुश हूँ जाना, मैं तो दीवाना दीवाना दीवाना, मैं तो दीवाना दीवाना दीवाना। हजारों तरह के ये होते
जिन्हें जान सकता नहीं ये जमाना, मैं खुश हूँ मेरे आंसुओं पे न जाना, मैं तो दीवाना दीवाना दीवाना, मैं तो दीवाना दीवाना दीवाना। शहनाइयाँ दे रही है दुहाई, ये शहनाइयाँ दे रही है दुहाई, कोई चीज अपनी हुई है पराई, किसी से मिलन है, किसी से मिलन है, किसी से जुदाई, नए रिश्तों ने तोड़ा नाता पुराना, मैं खुश हूँ मेरे आंसुओं पे न जाना, मैं तो दीवाना दीवाना दीवाना, मैं तो दीवाना दीवाना दीवाना। समय की नदी का बहाव, ये बोले समय की नदी का बहाव, ये बाबुल की गलियां ये मांझी की ना, चली हो तो गोरी, चली हो तो गोरी, सुनो भूल जाओ ना फिर याद करना, ना फिर याद आना, मैं खुश हूँ मेरे आंसुओं पे न जाना, मैं तो दीवाना दीवाना दीवाना, मैं तो दीवाना दीवाना दीवाना। मुबारक हो सबको समय सुहाना, मैं खुश हूँ मेरे आंसुओं पे न जाना, मैं तो दीवाना दीवाना दीवाना, मैं तो दीवाना दीवाना दीवाना। क्या बात है, वेरी नाइस सुरेश, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आदमी, बहुत अच्छे, बहुत बुलंद आवाज में गाते हैं हरेश भाई, एक्सेलेंट एज ऑलवेज, बहुत अच्छा, थैंक यू जी, थैंक यू। हरेश जी, हाँ जी, तारीफ तो सब करते हैं, मैं शिकायत करूंगा। बोलिए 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 बोलिए, आपका हक बनता है मेरे ऊपर, आपका टेबल तबला कहाँ गया यार? एक्चुअली मैंने आज दो गाने दिए थे गाने के लिए, मैंने सोचा था ये गाना मैं टेबल पे गाऊंगा, लेकिन मैं चलो कोई बात नहीं, but we missed that, that is very nice, you've got a unique talent. Next gana table pe, next gana table pe agar time mila to, no thank problem. you, thank you, absolutely, bahut acha Haresh bhai, bilkul ha, agla dekhiye, hum log samay ke hisab se aaj bahut acha kar rahe hain, actually we are doing very good and I am pretty sure hum log ko shayad next round mein milega mauka, to apna tabla taiyar rakhe, malish walish tel vel us par laga ke zara rakhe taki awaaz achhi aaye, good job sir, maza aa gaya। जब आपने शुरू में जो दो चार लाइनें गाई विदाउट म्यूजिक के, तो मुझे लग रहा है अगर पूरा गाना ही विदाउट म्यूजिक के रहता तो और मतलब आप पता ही नहीं चलता कि आप म्यूजिक है विदाउट म्यूजिक है, यूर इक्वली इम्प्रेसिव सर, बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छा, थैंक यू, थैंक यू। सो आई थिंक इसके साथ हम लोग ऑलमोस्ट फर्स्ट राउंड में आ गए। एडी जी आप या नीना जी कुछ यू हैव समथिंग यू वांट टू प्रेजेंट? नहीं नहीं, आई जस्ट हैड एन अपोलॉजी फ्रॉम जेसिका जी, शी हैड अ रफ नाइट लास्ट नाइट, सो शी वोंट बी कमिंग ऑन इवन फॉर 5 मिनट्स, थैंक यू। एनी नो प्रॉब्लम सर, वी विश हर
good health and good recovery. As a matter of fact, even Savita ji is not feeling good. So she reached out to me. She had given a song, but she's also having sore throat. And also Salim bhai had given his song. I'm not sure why he's not able to join, but there was a lot of interest from many people. It's just that I think last minute some changes happened. I'm sorry, I forgot to mention, Salim bhai sent me a long apology yesterday. Oh, he did? Okay. He had almost 2 years of very little employment, but yesterday he got an offer, and for the next 3 months, Friday, Saturday, Sunday, he'll not be available. So he's requested permission, and I said, priority is your source of income. Bread and butter is high priority, so we all understand. Sure. So he's performing at a hotel Thursday, Friday, and Saturday every Friday, Saturday, and Sunday every weekend till Christmas, till New Year's. MashaAllah, very happy for him. Good for him. Yeah, we're so happy for him. Thank you. So, with that, वैसे आप आप एडीजी कुछ और कुछ गाना चाहेंगे या कुछ कविता शायरी कुछ देना चाहेंगे? नहीं नहीं नहीं. I'm also going through throat problems. That's why I'm not with Mehboob ji. I was planning to spend the weekend with him, but I didn't want to spread anymore, so I'm kind of quarantining myself. Thank you. No problem, sir. Neena ji, what about you? Yeah, I think I'll give a ghazal. I'll sing a ghazal. Okay. So, चलिए आप ghazal गाएं. थोड़ा एक लाइन में अपने आप को इंट्रोड्यूस कर दें, फिर उसके बाद ghazal प्रस्तुत करें. एक मिनट में अनम्यूट करूंगी. कि ये गजल मुन्नी बेगम ने गाई है और पहले मोहम्मद रफी साहब ने भी गाई हुई है. बशीर अहमद जी की लिखी हुई है. I really like this गजल, so I hope you all like it. इश्क में क्या क्या मेरे जुनून की न बुराई लोगों ने. इश्क में क्या क्या मेरे जुनून की, इश्क में क्या क्या मेरे जुनून की न बुराई लोगों ने. तुमने मुझे बदनाम किया, तुमने मुझे बदनाम किया, कुछ आग लगाई लोगों ने. हम ही उन्हीं को बाम पे लाए और हम ही महरूम रहे. हम ही उन्हीं को बाम पे लाए और हम ही महरूम रहे. पर्दा हमारे नाम से उठा, पर्दा हमारे नाम से उठा, आंख लड़ाई लोगों ने. पर्दा हमारे नाम से उठा, आंख लड़ाई लोगों ने. कुछ तुमने मुझे बदनाम किया, कुछ आग लगाई लोगों ने. मेरे सुर्ख लहू से चमकी जाने कितने हाथों में मेहंदी,
मेरे सुर्ख लहू से चमके जाने कितने हाथों में मेहंदी शहर में जिस दिन कत्ल हुआ है शहर में जिस दिन कत्ल हुआ है ईद मनाई लोगों ने कुछ तुमने मुझे बदनाम किया कुछ तुमने मुझे बदनाम किया कुछ आग लगाई लोगों ने लोगों का लोगों का एहसान है मुझ पर और तेरा मैं शुक्रगुजार लोगों का एहसान है मुझ पर और तेरा मैं शुक्रगुजार तेरे नजर से तूने मारा तेरे नजर से तूने मारा लाश उठाई लोगों ने तेरे नजर से तूने मारा लाश उठाई लोगों ने कुछ तुमने मुझे बदनाम किया कुछ तुमने मुझे बदनाम किया कुछ आग लगाई लोगों ने इश्क जुनून में क्या कहिए हर चेहरा सा लगता है इश्क जुनून में क्या कहिए हर चेहरा सा लगता है हम तो उनको भूल चुके थे हम तो उनको भूल चुके थे याद दिलाई लोगों ने हम तो उनको भूल चुके थे याद दिलाई लोगों ने कुछ तुमने मुझे बदनाम किया कुछ तुमने मुझे बदनाम किया कुछ आग लगाई लोगों ने इश्क में क्या क्या मेरे जुनून की इश्क में क्या क्या मेरे जुनून की न बुराई लोगों ने थैंक यू बहुत ही प्यारे शेर है गजल में बहुत अच्छे और आपने दिल से गाए बहुत बढ़िया अगर गाऊं तो दिल से ही गाती हूँ नहीं तो नहीं गाती थैंक यू वेरी मच
फॉर गिविंग मी अ चांस. थैंक यू नो प्रॉब्लम. तो आप लोग मेरा स्क्रीन देख रहे हैं, अभी फरमाइशी गानों का शुरू हो गया है कार्यक्रम. आई जस्ट वॉन्ट टू शेयर हमारे पास चार गाने जिनकी फरमाइश आप लोग कर सकते हैं. हाय डीजी बोले कुछ. हर हर दिल जो प्यार करेगा सुबोध जी प्लीज गाइएगा. चलिए आप जी. ये मैंने भी लगा दिए यहाँ पर फरमाइश के गाने. थैंक यू सर, बहुत अच्छा है. चुने इनमें से बेशक. सुबोध जी अनम्यूट करें, अपने आप को सुनाई नहीं दे रहा है. Yeah, I forgot to unmute me actually. कोई बात नहीं सर. I will again start. जी. दिल जो प्यार करेगा वो गाना गाएगा. दिल जो प्यार करेगा वो गाना गाएगा. दीवाना सैकड़ों पहचाना जाएगा. दीवाना सैकड़ों पहचाना जाएगा. दीवाना आप हमारे दिल को चुरा के आँख चुराए जाते हैं. ये इस कृपा रखने वफा फिर भी निभाए जाते हैं. चाहत कागज दूर है लेकिन आपको ही महफिल में शम्मा हो परवाना जाएगा. दीवाना कहूं पहचाना जाएगा. दीवाना हर दिल जो प्यार करेगा वो गाना गाएगा. जाना जाएगा दीवाना. भूली बिसरी यादें हंसते गाते बचपन की. रात बिरात चली आती नींद चुराने नैनन की. अब कह दूंगी करते करते कितने सावन बीत गए हो. जाने कब इन आंखों का शर्माना जाएगा. दीवाना पहचाना जाएगा. दीवाना हर
दिल जो प्यार करेगा वो गाना गाएगा, दीवाना सैकड़ों पहचाना जाएगा दीवाना। अपनी अपनी सबने कह ली लेकिन हम चुप चाप रहे, दर्द पराया जिसको प्यारा वो क्या अपनी बात कहे, खामोशी का ये अफसाना रह जाएगा बाद मेरे। अपना के हर किसी को बेगाना जाएगा, दीवाना फैसलों पहचाना जाएगा, दिल जो प्यार करेगा वो गाना गाएगा, दीवाना फैसलों पहचाना जाएगा, दीवाना दीवाना दीवाना। बहुत खूब सुबोध जी। थैंक यू जी, थैंक यू। एक थैंक यू सुबोध भाई, मजा आ गया। थैंक यू सर, थैंक यू। बहुत बढ़िया सुबोध जी, बहुत अच्छा। वेरी नाइस सुबोध जी, बहुत मजा आया। गुड शो जी। थैंक यू, थैंक यू। एक बात तो पक्की है, इस ग्रुप में जो दिल प्यार करेगा वो गाना गाएगा, गाना गाएगा। सारे गाते हैं, सारे प्यार करते हैं। Well said, sir. Next फरमाइश कौन चाहिए? जी सुबोध जी, मेरे दीवानेपन की। ओके जी, महबूब की मेहंदी। जी महबूब की मेहंदी, राजेश खन्ना साहब ने गाना गाया था महबूब की मेहंदी में, किशोर कुमार जी का गाया हुआ गाना है, और ये गाना मुझे बहुत पसंद है, मैंने कई बार पहले भी गाया है। तो मैं शुरू करता हूँ। मेरे दीवाने पन की दवा देखा
था मुझे ऐसे कि तबीयत मचल गई, वरना तेरे सर की कसम आदमी मैं बुरा नहीं, मेरे दीवाने पन की भी दवा बस एक अब सनम चाहिए ये जो आशिकी का गाना है सनम चाहिए ये एक्चुअली जब मैंने फरमाइश के गाना लिखा था उस टाइम मैंने दे दिया था, लेकिन बाद में जब मैंने गाया तो मुझे लगा कि ये तो बहुत मुश्किल है, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश की है इसको, तो कहीं बीच में कहीं मेरी लय वय टूट जाए, कहीं गड़बड़ हो जाए तो माफ़ करिएगा, कोई बात नहीं आप क्योंकि ये कुमार सानू साहब का गाया हुआ गाना है तो जी जी जी, लेकिन अगर जो चाहें तो आप चौथा गाएं जो आप लिस्ट में है। नहीं नहीं मैं ये नहीं गाऊंगा, नहीं गाऊंगा इसको, मैं गाता हूँ जी। तो बोध जी के दीवानेपन की कोई दवा नहीं है, आप चौथा बोले तीसरा बोले वो गाएंगे सारे आज, बिल्कुल दिल थाम के बैठिए बस जी, अगली फरमाइश मेरी है सर। तो while it's preparing, I'll just make a quick usual reminder. एक बजने वाले हैं, अगर किसी ने जाना है we understand, but please leave quietly, don't make it a long bye bye. महफिल ना तोड़ के जाना, thank you. बिल्कुल जी, get well soon, Eddie जी. Thank you.
है जैसे जिंदगी के लिए बस एक सनम चाहिए आशिकी के लिए जान की जरूरत है जैसे जान की जरूरत है जैसे देवी के लिए हाँ एक सनम चाहिए आशिकी के लिए बस एक सनम चाहिए आशिकी के के हाथों में सभी तकदीर हैं वक्त के हाथों में सभी तकदीर हैं आईना झूठा है सभी तस्वीर हैं जहाँ दर्द है वही गीत है जहाँ प्यास है मगर जिनकी यही रीत है साथ की जरूरत है जैसे साथ की जरूरत है जैसे मौसिकी के लिए बस एक सनम चाहिए आशिकी के लिए चाहिए आशिकी के लिए शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया सुबोध जी थैंक यू वेरी नाइस सुबोध जी इतना अच्छा गाया इसके लिए आपने बहुत अच्छा मजा आ रहा है मजा आ रहा है आपकी प्रैक्टिस सफल हुई बहुत बढ़िया
मजा आ रहा है, मजा आ रहा है सुबोध जी, बहुत अच्छे, धन्यवाद, थैंक यू। अगर आप ये नहीं बोलते कि आपने डिफिकल्टी हो रही थी, हमको पता नहीं चलता कुछ। यस, तो अगली फरमाइश मेरी है सर जी, या पागल है जी, या फिर मैं दीवाना जी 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 मुझे लग रहा है साइंटिस्ट बैठे हैं आईएसआरओ में, बिल्कुल की पैनल दबा रहे, रॉकेट चलने वाला है। गुड सर, कीप इट अप, अब तैयारी तो पूरी रखनी पड़ती है ना जी। बिल्कुल सही है, सही जा रहे हैं। चलिए, ये शागिर्द का गाना है और बस एक्चुअली मुझे लगा कि ये क्योंकि पागल इसमें शब्द आ रहा है, तो मैंने कहा चलिए पागल वाला गाना, थोड़ा सा मस्ती वाला गाना है। जॉय मुखर्जी साहब ने उनके ऊपर ही फिल्माया गया था गाना, तो गाना प्रस्तुत है। Thank you.
आजादी है तो तुम शहजादे मेरे प्यारों, शादी हुई तो समझो भिखारी बन गए यारों, आजादी है तो तुम शहजादे मेरे प्यारों, शादी हुई तो समझो भिखारी बन गए यारों, जो है अकेला वो अलबेला, जो है अकेला वो अलबेला उसका जमाना। थैंक यू, दुनिया पागल है या फिर मैं दीवाना, दुनिया पागल है या फिर मैं दीवाना। तलवार चलती है पायल बजे भागो ये खतरे की घंटी है, चूड़ी जो छनते तो कहो तलवार चलती है पायल बजे भागो ये खतरे की घंटी है, पढ़ने न पाए उसने कसाया, पढ़ने न पाए उसने कसाया, देखो बचाना। थैंक यू, दुनिया पागल है या फिर मैं दीवाना, दुनिया पागल है या फिर मैं दीवाना, मुझको चाहत है पागल है या फिर मैं दीवाना, या फिर मैं दीवाना, फिर मैं। दुनिया नहीं पागल तुम ही हो दीवाना, क्या कहूं मैं तुमको अच्छा था ये गाना। वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। क्या बात, बहुत बढ़िया सुबोध जी, बहुत सुंदर, बहुत अच्छा, नचा दिया, नचा दिया आपने। थैंक यू सो मच, थैंक यू। क्या शॉट मारा है आपने फिनिशिंग, मतलब जिता ही दिया सर आपने इंडिया को। बहुत सही, वेरी गुड। आई थिंक अरे सर इंडिया तो फाइनल में नहीं पहुंच पाई, कहां से जीतती। लेट्स फोकस ऑन म्यूजिक, बट मैं जस्ट एनालॉजी दे रहा था, नॉट द राइट एनालॉजी इन द करंट सर्कमस्टेंसेस, बट यू डिड वंडरफुल। आई थिंक ऑल द फरमाइशी सॉन्ग्स, मुझे लास्ट वाला था बिल्कुल छा गए सर आप, बिल्कुल। थैंक यू सो मच, थैंक यू, थैंक यू। आपने स्पोर्ट्स के बारे में बात छेड़ी है तो हाउ मेनी ऑफ यू आर गोइंग टू बी वाचिंग वर्ल्ड कप फीफा, 21st से शुरू हो रहा है। यस, फीफा स्टैंड्स फॉर फुटबॉल फेडरेशन, फुटबॉल। आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू इट। या महबूब जी हैंगे? हाँ महबूब जी हैं, हम ये सोच रहे थे कि ऑलमोस्ट 1 o'clock हो गया है, सम रिक्वेस्ट फॉर द सेकंड राउंड एज वेल। हाँ महबूब जी हैज टू लीव एट 1, तो मैंने कहा अगर 1-2 मिनट है तो एक गाना और सुना के चले जाएं। महबूब जी इज स्टिल अराउंड? नहीं, ही मे बी ड्राइविंग नाउ। ओके, सो व्हाइल ही रिस्पॉन्स मे बी वी कैन गेट स्टार्टेड द सेकंड राउंड। हमारे पास दो ही एंट्रीज हैं, तो सबसे पहले चंदा जी का है
बहुत प्यारा गाना है ये, दिल दीवाना बिन सजना के। चंदा जी आर यू रेडी? हाँ तो फिर आई एम रेडी रमेश जी, शुरू करें मैं। वो दिल दीवाना बिन सजना के माने ना, जिए चाहे बना के आज
जो मैं उड़ जाऊं तुम खुल ये गगन पे, और भी कुछ है दिल के रादे क्या कहना, ये सगला है समझाने से समझे ना, ये पगला है समझाने से समझे ना, दिल दीवाना बिन सजना के माने ना, बहुत खूबसूरत बहुत खूबसूरत ब्यूटीफुल बहुत बढ़िया चंदा जी बहुत अच्छा थैंक यू डिड एक्सीलेंट देयर चंदा वेरी गुड जी लवली एक सवाल मेरा चंदा जी आपसे है बोलिए आप जब गाना गा रही थी एक स्माइल भी कर रही थी साथ में क्या ये व्हाट वाज गोइंग ऑन इन योर माइंड थोड़ा थोड़ा खुलासा करें इस बात का पंकज बिन सजना के मांगे yeah, I like the way you presented it. It came across so lively, but बहुत ही खुशी खुशी वाला गाना था. खुशी वाला गाना बिल्कुल. बहुत. Thank you very much. Yeah. Okay, so अगली फरमाइश हमारी थी हरेश जी की. Looks like I think he had to go, so he is not. I don't see him here, so probably that's the end of the list I had with me. Eddie ji, कुछ फरमाइश करना चाह रहे थे महबूब जी से एक और is that what you had in mind Eddie ji? Haresh ji is running a business the doors are open and when customers come in he has to feed out so he may still come back I see okay so now did you want to request mahboob ji one more time that's a standing request if he still has time main ek sher pad deta hu ye hamare ek second rajkumar rizvi sahab ki ghazal maine suni thi उन्होंने बहुत प्यार से गाई गजल है अच्छी बुरी की बात ना कर ला शराब ला साकी तेरे हिसाब से तू बेहिसाब ला तो ये गजल मैंने जब सुनी तो उसके एक और शेर मेरे पास एक और गजल समझो पड़ी हुई थी तो मैं कुछ धुन नहीं बना सकता था उसकी तो इतनी मिलती जुलती थी तो मैंने वो खते के तौर पर तैयार की तू जो शराब नाब को दो आतिशां बना के पिला तू जो शराब नाब को ये सुबोध जी की फरमाइश कराना था ना जाम जरूरी है तू जो शराब नाब को दो आतिशां बना के पिला पिलाने वाले नजर से नजर मिला के पिला पिला हर एक को हर एक पर नवाजिश कर पिला हर एक को हर एक पर नवाजिश कर मगर ये शर्त है पहले मुझे पिला के पिला पहले मैं छलक रहा था तबसुम भी सागरे में छल
लक रहा था तब सूंघी सागरे में पिलाने वाले इस ही तरह मुस्कुरा के पिला कुछ इम्तियाज रहे मैं कदे में मैं कशिका लबों से अपने हर एक जाम को लगा के पिला तो गजल है अच्छी बुरी की बात न कर वहाँ शराब ना साकी तेरे हिसाब से साकी तेरे हिसाब से तू बेहिसाब ना अच्छी बुरी की बात ना कर ला शराब। मैंने वो शेर ही पढ़ना था बहुत सुंदर सर बहुत खूब बहुत बढ़िया मजा आ गया थैंक यू महबूब जी जी यू वेलकम महबूब जी आपने राजकुमार रिजवी का नाम लिया तो मुझे एक गाना याद आया जो मैंने बहुत ढूंढा उनसे ही सुना था मीना जी के घर में और मुझे उसका डिसेंट वर्जन नहीं मिला तो मेरी रिक्वेस्ट है कि ऑन योर वेबसाइट इन द नेक्स्ट मंथ और सो प्लीज प्रिपेयर दैट एंड सिंग इट फॉर अस उस गाने के शुरुआत के बोल ऐसे थे दो बूंदे सावन के याद आया आपको जी जहन में तो नहीं है लेकिन मैं लिख लेता हूँ दो बूंदे सावन के एक गिरा यहाँ पे एक गिरा कीचड़ में ऐसे करके तो नहीं इट्स अ सीरियस सॉन्ग वो कहते हैं एक गिरा अर्थी पे और एक गिरा और कहीं पे तो सेम थिंग हाउ वी कॉन्टोनेशन द वर्ड आई एम स्ट्रगलिंग तो इंटरप्रिटेशन उसकी अलग अलग है वन गोज इन द फ्यूनरल फायर वन गोज फॉर द वेडिंग तो मैं वो तो बेशक मिल जाएगा आपने है यूट्यूब भंडार है तो नहीं बट अच्छा नहीं गाया किसी ने विद रेवरेंस दैट सॉन्ग हैज सो मच डेप्थ दैट आई थिंक यू विल डू जस्टिस टू इट थैंक यू अभी मैंने वो एक शेर डाला था यूट्यूब में पिछले हफ्ते तो नशा शीशे में अंगड़ाई लेने लगा बज्म रिंदों में सागर खनकने लगा मैं कदे पे बरसने लगी मस्तियां जब घटा जब घटा घिर के आई मजा गया मेरे रश्के कमर तूने पहली नजर जब नजर से मिलाई मजा गया पर किसी गिर गई काम ही कर गई आग ऐसी लगाई मजा गया मैंने
उठते ही जाब ना वो सामने आ गए और जवानी जवानी से टकरा गई और जवानी जवानी से टकरा गई आँख उनकी लड़ी हूँ मेरी आँख से आँख उनकी लड़ी हूँ मेरी आँख से देख कर ये लड़ाई मजा गया मेरे रश के कमर तूने पहली नजर उधर से मिलाई मजा गया चांद के साए में है मेरे साकिया तूने ऐसी पिलाई मजा गया बहुत खूब देखी थी मैंने ये वीडियो आपकी लिंक मजा आ गया महबूब साहब मैंने आधी ये गजल सुनी है आपके यूट्यूब पर सुबह सब्सक्राइब करें या बिल्कुल थैंक यू सो आई थिंक विद दिस वी ऑलमोस्ट आई थिंक डन फॉर टुडेस प्रोग्राम अनलेस एनीबॉडी एल्स हैज एनीथिंग एल्स टू सिंग हमने दीवानगी से शुरू किया आज का प्रोग्राम बहुत वैरायटी के गाने आए कुछ फास्ट कुछ स्लो कुछ ठहरे हुए और कुछ पागलपन भरे हुए एंड आई वांट टू थैंक द देसी आइडल ऑफ टुडे सुबोध गोयल वंस अगेन आई नो द वे यू परफॉर्म शोज दैट यू हैव पुट इन लॉट ऑफ हार्ड वर्क इन प्रिपरेशन एंड अगेन एज आई मेंशन अर्लियर यू इंस्पायर मी ऑल द टाइम And thank you for inspiring all of us. So keep up the good work of singing. क्योंकि जो दिल जो प्यार करता है वो गाना ही गाता है. And we all loving each other here in this group. It's a great family, and I'm so blessed to be part of this. So Ramesh ji, बस ये कहूँगा, you did a splendid job of hosting and anchoring the program. Excellent. Thank you, sir. Very good. Yeah, मैं भी रमेश जी की बहुत तारीफ करूँगा. आपने बहुत अच्छी anchoring की है. एंड मतलब सबको कहना चाहिए कि बांध के रखा है आपने अपनी एंकरिंग से एंड दैट्स अ स्पेशलिटी ऑफ द एंकर वेरी थैंक यू वेरी मच फॉर एवरीबॉडीज इनपुट इज इम्पोर्टेंट थैंक यू अब इजाजत हो तो मैं शमियाना लपेटना शुरू करूं महफिल तोड़ परफॉर्मेंस दीजिए आप शामियाना लपेटो और मेरे साउंड सिस्टम में हमारी है तो हम ले जाएंगे ठीक है थैंक यू वेरी मच ओके सर आप सब दीवानगी भरा वीकेंड आपके लिए दोबारा से हैव अ ग्रेट वीक अहेड एंड सी यू मेबी नेक्स्ट देसी आइडल रूबरू वेरी गुड गुड टीम थैंक यू बाय बाय